वेलकम टू स्पाइकलू डेटा रिकवरी। स्पाइकलू डेटा रिकवरी 1 TB का एक्सटर्नल का ड्राइव रिसीव हुआ है। कस्टमर का प्रॉब्लम यह था कि ड्राइव में क्लिकिंग नॉइज आ रहा है, डेटा शो नहीं रहा है। कस्टमर ने ऑलरेडी दूसरे डेटा रिकवरी सेंटर में ड्राइव को बता कर लाया था। फिर हमने स्पाइकलू डेटा रिकवरी के क्लीन रूम लैब में ओपन किया। विदाउट क्लीन रूम लैब के आप ड्राइव को ओपन करेंगे तो आपका परमानेंटली डेटा लॉस हो सकता है। फिर हमने स्पेशल टूल की मदद से हेड रिलीज किया। रिलीज करने के बाद हमने हेड्स को माइक्रोस्कोप में चेक किया। चेक करने पर हेड्स के ऊपर तो कोई स्क्रैचेस नहीं थे। फिर हमने सेम डोनर से हेड रिप्लेस किया। रिप्लेस करने के बाद हमने ड्राइव को रिकवरी टूल पर लगाया और रिकवरी प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। फ्यूचर में अगर आपको भी ऐसा प्रॉब्लम आया है, ड्राइव डिटेक्ट नहीं हो रहा है या क्लिकिंग नॉइज आ रहा है या ड्राइव नीचे गिर गया है, तो आप लोग स्पाइकलू डेटा रिकवरी को विजिट करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।